तो दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं कि हमने आपको पिछले पार्ट में बोला था कि हम डॉग्स को ट्रेनिंग देंगे। जैसा कि देखो हमारे दोनों डॉग्स दीवार पर खड़े होना सीख चुके हैं। अब हम इनको नीचे बिठाने सिखाएंगे। अब आप देख सकते हैं पहले तो मैं खुद नीचे बैठ जाऊंगा। अब मैं इनको बुलाऊंगा, नीचे बैठो, नीचे बैठो, नीचे बैठो, नीचे बैठ, सीट सीट, नीचे बैठ, नीचे बैठ जा, हाँ नीचे बैठ जा, बॉक्सर नीचे बैठ, नीचे बैठ, नीचे बैठ, नीचे बैठ जा, नीचे बैठ जा। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने उनको नीचे बैठाने सिखा दिया है। ब्लूटूथ नीचे बैठ, वो तो भग गया।